राधे राधे। अगर आपको गार्डनिंग का शौक़ है तो छोटे छोटे से और शौक़ भी बना लीजिए, जैसे पक्षियों के लिए दाना रखना। मैं इसमें ये बाजरा और गेहूँ 2 तरह का रखती हूँ, क्योंकि कुछ चिड़ियाँ मैंने देखा है कि गेहूँ के दाने नहीं खाती हैं, और उनके लिए पानी भी रखती हूँ। तो इससे क्या होता है कि बहुत सारी चिड़ियाँ, पक्षी जब पेड़ देखते हैं तो उन पे बैठते हैं, तो उन्हें पानी और दाना दोनों चीज़ें एक ही जगह पर मिल जाती हैं, और बहुत ज़्यादा इस वजह से पक्षी आते हैं। और पक्षी आने से क्या होता है, जो छोटी छोटी चिड़ियाँ होती हैं, बहुत सारी चिड़ियाँ अपना घोंसला भी बना लेती हैं। और इसका एग्जाम्पल मैं आपको दिखाती हूँ। मेरे घर में एक गौरैया चिड़िया ने अपना घोंसला बनाया है, एक और चिड़िया है, उसने भी अपना घोंसला बनाया हुआ है। कई दिन से वो मेरी बीटर गार्ड वाली बेल में तिनके इकट्ठे कर रही थी, तो मुझे लगा शायद वो इसमें घोंसला बनाना चाहती है, तो मैंने उस पर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया। आज मैंने देखा तो उसमें उसने अंडे भी दिए हुए हैं। उसके 2 अंडे हैं और वो उसी में बैठी हुई है। मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, यहाँ पर इसने अपना घोंसला बनाया हुआ है। मैं दिखाती हूँ। ये अभी बैठी हुई है, जो उड़ के चली गई। और यहाँ पर ये इसका घोंसला है, जिसमें उसने अंडे भी दिए हैं। ये देखिए, इस तरीके से उसने घोंसला बनाया है। वो ये चिड़िया है जिसके वो बच्चे हैं। देखिए कि पक्षियों की कितनी सारी आवाज़ें आ रही हैं। अगर आप भी प्रकृति के साथ पूरी तरह से जुड़ना चाहते हैं तो अपने गार्डन एरिया में पानी और उनके लिए दाना रखना चालू कर दीजिए। आप खुद देखेंगे इतने सारे पक्षी रोज़ आपके गार्डन एरिया में आना शुरू हो जाएंगे, और बहुत ही सुंदर आवाज़ें करते हैं। बहुत ही प्यारे पक्षी, तरह तरह की बहुत सारी चिड़ियाँ जो काफ़ी टाइम से देखी नहीं है, वो चिड़ियाँ भी आपके गार्डन में आना शुरू हो जाएंगी। ये मेरे यहाँ नीम का पेड़ है, जिस पर बहुत सारे पक्षी आके बैठ चुके हैं, और ये थोड़ी देर में ही दाना खाना शुरू कर देंगे। तो इस गर्मियों, अब तो काफ़ी गर्मी निकल चुकी है, बारिश शुरू हो चुकी है, लेकिन फिर भी पक्षियों को दाना तो नहीं मिलता है, पानी तो मिल जाएगा। तो आप लोग अपने गार्डन एरिया में रखना चालू कीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।